2019 ନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ସଜବାଜ ରାଜ୍ୟ ମୁଖ୍ୟ ନିର୍ବାଚନ ଅଧିକାରୀ ସୁରେନ୍ଦ୍ର ବାରିଙ୍କ ସାମ୍ବାଦିକ ସମ୍ମିଳନୀ ଚଳନ୍ତ୍ରକ ଯିବା ସମ୍ମିଳନୀ ପରିସର ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ପାଖରେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବି ଯେ 2019 ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ସମ୍ପର୍କୀୟ ଆପଣଙ୍କ ବନ୍ଧୁବାନ୍ଧବଙ୍କ ପାଇଁ ସୁଖରେ ହଉ ଭଲରେ କଟୁ। ବନ୍ଧୁଗଣ ଆପଣମାନେ ଯେମିତି ଜାଣୁଛନ୍ତି 2019 ଆମ ପାଇଁ ଏବଂ ରାଜ୍ୟ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ବର୍ଷ, କାରଣ 2019 ଚୁନାଓ ହେବ। ଚାଲ ତେଣୁ ଏହା ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତି ମଧ୍ୟ ଆମକୁ ଆଗରୁ କରିବାକୁ ପଡ଼େ। ଯେମିତି ମୁଁ ବିଗତ ଦିନରେ ବି କହିଛି, ଚୁନାଓ ପ୍ରକ୍ରିୟାର ପ୍ରସ୍ତୁତି ପ୍ରାୟ 6 ମାସ କିମ୍ବା ବେଳେବେଳେ ତାଠୁ ଅଧିକ ସମୟ ଥିଲେ ଆରମ୍ଭ ହୁଏ। ଆମେ ବିଗତ 3 ମାସ ହେଲା ନିରନ୍ତର କାମ କରିଆସୁଛୁ। ସେ ଦିଗରେ ଆଜି ଆପଣଙ୍କୁ ଅବଗତ କରାଇବାର ଲାଗି ମୁଁ ଆଜି ଏ ସାମ୍ବାଦିକ ସମ୍ମିଳନୀ ଡାକିଛି। ମୁଖ୍ୟତଃ 3ଟା ବିନ୍ଦୁ ଉପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ସୂଚନା ଦେବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ଗତଥର ଯେଉଁ ଆମେ ଭେଟିଥିଲୁ, ଯେତେବେଳେ ଡ୍ରାଫ୍ଟ ପବ୍ଲିକେସନ୍ ହୋଇଥିଲା ଇଲେକ୍ଟୋରାଲ ରୁଲ୍, ବର୍ତ୍ତମାନ ଭୋଟର ତାଲିକାର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ସଂଶୋଧନ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଚାଲୁ ରହିଛି ଏବଂ ଏହାର ଯେଉଁ ଅବଧି ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ କରାହୋଇଥିଲା ମାନ୍ୟବର ଚୁନାଓ ଆୟୋଗ ଦ୍ୱାରା, ସେଟା 31 ଅକ୍ଟୋବର ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ ହୋଇଥିଲା। କିନ୍ତୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଆମର ଅନୁରୋଧ କ୍ରମେ ଚୁନାଓ ଆୟୋଗ ଏହାର ଅବଧି କାଳକୁ 15 ନଭେମ୍ବରକୁ ବଢ଼ାଇଥିଲେ। ଆମର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଥିଲା କି ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ଭୋଟର ତାଲିକାରେ ନାମ ଇନକ୍ଲୁଡ୍ କରିବା ପାଇଁ କିମ୍ବା ସଂଶୋଧନ କରିବା ପାଇଁ ସେମାନେ ସୁଯୋଗ ପାଆନ୍ତୁ, ଯାହାଫଳରେ ଆମର ଚୁନାଓ ତାଲିକା ଭୋଟର ତାଲିକା ସ୍ୱଚ୍ଛ ହେବ, ହେଲ୍ଦି ହେବ। ସେହି କ୍ରମରେ ଆମକୁ ଯେଉଁ ଅନ୍ୟ ତିଥି ଥିଲା, ଆମର 4 ତାରିଖ ଆସନ୍ତାକାଲି ପୂର୍ବ ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ ସମୟ ଥିଲା ଚୂଡ଼ାନ୍ତ ଭୋଟର ତାଲିକା ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବା ପାଇଁ। କିନ୍ତୁ ଯେହେତୁ ଆମେ 15 ଦିନର ଅଧିକ ସମୟ ମାଗିଥିଲେ, ଯେଉଁଟାକି ଚୁନାଓ ଆୟୋଗ ଆମକୁ ଦେଇଥିଲେ, ସେଟାକୁ ଦୃଷ୍ଟିରେ ରଖି ବର୍ତ୍ତମାନ ଚୂଡ଼ାନ୍ତ ଭୋଟର ତାଲିକାର ପ୍ରକାଶନ ପାଇଁ 21 ଜାନୁଆରୀ ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ କରାହେଇଛି 2019। ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ କିଛି ତଥ୍ୟ ସୂଚାଇବାକୁ ଚାହେଁ, ଯେଉଁଟାକି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଲିଖିତରେ ବି ଗୋଟେ ପ୍ରେସ୍ ନୋଟ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଦେଇଦେବି। ଚଳିତ ବର୍ଷ ଯେଉଁ ଆମର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଭୋଟର ତାଲିକା ସଂଶୋଧନ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଚାଲୁ ରହିଛି, ଆମକୁ ପ୍ରାୟ 9,65,000 ଫର୍ମ 6 ଆମକୁ ହସ୍ତଗତ ହୋଇଛି। ସରି, ଭୁଲ କହିଲି, କ୍ଷମା କରିବେ, 12,08,306 ଫର୍ମ 6 ହସ୍ତଗତ ହୋଇଛି। 12,08,396 12,08,396 ଏଇଟା ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଲେଖିଦେବି, ଦେଇଦେବି, ତ ନୋଟ୍ କରିବାର ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ଜଷ୍ଟ ହିୟର୍। ଫର୍ମ 7 ଯେଉଁଟାକି ନାମ ବାଦ କରିବା ପାଇଁ ହୁଏ, 6,47,486 ଫର୍ମ ହସ୍ତଗତ ହୋଇଛି। ଫର୍ମ 8 ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କ ଯେଉଁ ଭୋଟର ତାଲିକାରେ ଯେଉଁ ଭୋଟର ଭାଇ ଭଉଣୀମାନଙ୍କର ତ୍ରୁଟି ବିତ୍ରୁଟି ରହେ ତାକୁ ଦୂର କରିବା ପାଇଁ ଫର୍ମ 8 ଦିଆଯାଏ, 4,69,420 ଟି ଫର୍ମ ହସ୍ତଗତ ହୋଇଛି ଫର୍ମ 8। ଏବଂ ଫର୍ମ 8A ଯାହାକୁ ଆମେ ଟ୍ରାନ୍ସପୋଜିସନ୍ କହୁ, ଗୋଟେ ପାର୍ଟ ୱିଦିନ୍ ଦି ଆସେମ୍ବ୍ଲି କନ୍ଷ୍ଟିଚୁଏନ୍ସି, ଗୋଟେ ପାର୍ଟରୁ ଆଉ ଗୋଟେ ପାର୍ଟକୁ ଯିବାର ଲାଗି, ସେହି ସେମିତି 52,293 ଫର୍ମ ଆମକୁ ହସ୍ତଗତ ହୋଇଛି। ତାକୁ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ମୋଟାମୋଟି 23,00,000 ଫର୍ମ ଆମକୁ ଏଥର ହସ୍ତଗତ ହୋଇଛି। ଏବଂ ଗତକାଲି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମର ପ୍ରାୟ 99.95% ଫର୍ମ ଡିସ୍ପୋଜାଲ ହୋଇଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯାହା ଆଗରୁ ବି କହିଥିଲୁ କି ଏଇଟା ERO ନେଟ୍ ଗୋଟେ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ସଫ୍ଟୱେୟାର ଅଛି ଚୁନାଓ ଆୟୋଗର, ତାହାର ମାଧ୍ୟମରେ ଏ ପୁରା ପ୍ରକ୍ରିୟା କାର୍ଯ୍ୟରତ କରାଯାଉଛି। ଏବଂ ଆଗାମୀ
दुई दिन तीन दिन भितरे आमे टोटल अपडेशन कर दबु अपडेशन कला परे आमे गोटे ड्राफ्ट प्रिंट करिवु आम इंटरनल वेरिफिकेशन पाई एवं आमर किछि लोक बसिकरी स्टेट हेडक्वार्टर रे और तापरे प्रति सब कलेक्टर ईआरओ लेवल रे चेक करिवे कि इलेक्टोरल रोल बिल्कुल सठिक अछि कि नै प्रति वोटर ना अछि कि नै प्रति पृष्ठ अछि कि नै सबो जिनिस रो चेक करा दिबो गोटे कॉपी ईआरओ लेवल रे पूरा चेक करिवे और चेक कला परे जेतेले देखि कि कोनसी त्रुटि वित्रुटि सेतरे नाही तापरे आमे फाइनल पब्लिक प्रिंट करिवु प्रिंट कला परे 21 जनवरी रे आमे फाइनल पब्लिकेशन करबा को स्थिर करिछु आमे प्राय 3 दिन धरी स्वतंत्र आयोजन करथिलु स्पेशल ड्राइव जहाँ को आमे कहु जो दिन कि आमे सब वोटर भाई मानंकु आग्रह करथिलु कि से माने तांकर दरखास्त दियंतु सही परी जेतु आमर भिन्नक्षम भाई भौनी मानंकु पाई आमे स्वतंत्र पदक्षेप नैथिलु 5 अक्टूबर रे आमे तांकर लागि गते स्वतंत्र अभियान हाथ को नैथिलु एवं वर्तमान पर्यंत अमर जानिबारे पाखा पाखी 2 लाख भिन्नक्षम भाई भौनी माने वोटर तालिका रे चिन्हट हेछंती किछि लोक दरखास्त मध्य करिछंती का चिन्हट काई के हेछंती कि विगत दिन मानन करे भिन्नक्षम लोकंकर चिन्हट प्रक्रिया किछि नथिला वोटर तालिका रे तेनु आमे जो बीएलओ अछंती बूथ लेवल अधिकारी तांको माध्यम रे चिन्हट मध्य करूछु एवं तांकर दरखास्त कलेक्ट करी करी तांकु आमे वोटर तालिका रे अंतर्भुक्त करिवार पदक्षेप लेबु आपनको माध्यम रे एटा मध्य सूचाइबा को चाहे कि 21 जनवरी रे चुरांत वोटर तालिका प्रकाशन कला परे आइन एवं चुनाव आयोग रो जो विधि विधान रही छि तद अनुसारे लास्ट डेट ऑफ नॉमिनेशन पर्यंत जने लोक तांकर नाम वोटर तालिका रे अंतर्भुक्त करै पारिबे ताकु आमे कहु कंटिन्यूअस अपडेशन आइन अनुजाई टेक्निकली देखिबा को गले प्राय 10 दिन लागे गोटे दरखास्त की आवेदन रिसीव कला परे और ताकु डिस्पोज कर लेवा भितरे तो जदि लास्ट डेट ऑफ नॉमिनेशन जो अछि ताकु 10 दिन पूर्व पर्यंत जो आवेदन कराई थिबो ताकु आमे ग्रहण करिकरी ता उपरे निष्पत्ति करि पारिबो तो सेटा मध्य जो वोटर भाई भौनी माने बाद पड़ी जाय छंती कोनसी कारणवश दरखास्त करी पारि रहंती से माने 21 तारीख परे तांकर आवेदन करी पारिबे और तांकर ना वोटर तालिका रे अंतर्भुक्त करी पारिबे मोर तांको तांकडु आग्रह अछि जेहेतु एटा चुनावी वर्ष अछि समस्त चाहंती कि वोट दान दिन से माने आसी कि वोट दियंती किंतु ता पई एटा अनिवार्य अछि जे तांकर नाटा वोटर तालिका रे अंतर्भुक्त हेबार कथा तेनु एबे भी समय अछि जो माने बाद पड़ी जाय छंती से माने तांकर ना वोटर तालिका रे अंतर्भुक्त करि पाइ द्वितीय बिंदु होउछि आमर चुनाव पई जो मुख्य प्रस्तुति हुए सोटा हुए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन एवं प्रथम थर पई उड़ीसा सारा वीवीपैट मशीन रो प्रयोग करबा एई संक्रांत रे आपण को सूचाइबा को चाहे जे आम राज्य रे विगत 4टा चुनाव साइमल्टेनियस इलेक्शन हिसाब रे हि छि त माने लोकसभा चुनाव एवं विधानसभा चुनाव एककालीन समय रे एकासरे हि छि आमे आशा करू छु कि चलित वर्ष मध्य सही प्रक्रिया चालू रहिबो आमको प्रस्तुत रहिबार छि निष्पत्ति मान्यवर चुनाव आयोग रहु ए दिगरे आमको वर्तमान पर्यंत बैलेट यूनिट कंट्रोल यूनिट एवं वीवीपैट मशीन ई तीनटा यंत्र थाए गोटे पोलिंग करैबार लागि आमको पर्याप्त मात्रा रे हस्तगत थै छि मु आपनको गत सांवादिक सम्मेलन रे सोचैथिली आज पुनी कहि दउ छी आमर मोट बूथ संख्या होउछि 37,606 बूथ वर्तमान अछि
आगामी दिन में जदि कौ जगह दरकार पड़ला ये जो भोटर तालिका संशोधन प्रक्रिया पर जदि कौ जगह अधिक संख्यक भोटर होगले ताले से जगह अक्सिलरी बूथ करिवार प्रावधान रही पारे आमे कही पार यही संख्या को भित्ति करी आम पाखरे वर्तमान 89,337 बैलेट यूनिट उपलब्ध अच्छी 91,869 कंट्रोल यूनिट उपलब्ध अच्छी 91,869 हाँ ईवीएम दुईटा पार्ट था गोटे बैलेट यूनिट गोटे कंट्रोल यूनिट तो 89,337 बैलेट यूनिट 91,869 कंट्रोल यूनिट एवं 89,351 वीवीपैट मशीन आम पाखरे उपलब्ध अच्छे एटा प्राय बीयू 114% ऑफ द रिक्वायरमेंट अच्छी आम पाखरे कंट्रोल यूनिट प्राय 110% अवेलेबल अच्छी एवं वीवीपैट मशीन प्राय 115% वर्तमान अवेलेबल अच्छी आमे आउ किछि संख्या अनुरोध करिछु और माननीय चुनाव आयोग आमको आश्वासन देछंति किछि और संख्या रे मशीन आमको हस्तगत होबो ए सबु मशीन रे प्राय 95 भाग मशीन रो गोटे प्रक्रिया थाए फर्स्ट लेवल चेक ताकु कहा जाए प्राथमिक जांच ए प्रक्रियाटा जो मैन्युफैक्चरर अच्छी तांकर इंजीनियरन का द्वारा करा जाए आम राज्य रे आगामी निर्वाचन रे इलेक्ट्रॉनिक्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड हैदराबाद स्थित गोटे कंपनी अच्छी ईसीआईएल तांकर द्वारा निर्मित ईवीएम मशीन एवं वीवीपैट मशीन प्रयोग करा जीवो चुनाव आयोग रे निर्देश अच्छी जे गोटे मैन्युफैक्चरर मशीन गोटे राज्य रे नियोजित होबो चुनाव रे आर अर्थ हैला जो अन्य गोटे मैन्युफैक्चरर अछंती भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बैंगलोर तांकर मशीन आम राज्य रे ए चुनाव रे नियोजित होबो नाही ईसीआईएल मशीन नियोजित होबो तार 95% अमर जतकी मशीन हमको हस्तगत हे छी तार 95% मशीन रो एफएलसी शेष हे छी एटा गोटे होची गुरुत्वपूर्ण स्टेप चुनाव करेबा दिगरे एफएलसी संपूर्ण नहेला पर्यंत आमे चुनाव पाई प्रस्तुत न तेणु आमर 95% ऑलरेडी हो जाए वर्तमान भी कार्य चालू रही आमे लक्ष्य धारे करिछु कि 25 जनवरी भितरे आमर टोटल एफएलसी कंप्लीट हो जिवो तेणु एटा गोटे मुख्य जो बिंदु चुनाव प्रस्तुति पाई सेटा आमर हो जाए आउ गोटे एतरे गुरुत्वपूर्ण जिनिस रही जहां मु आगरु भी कहली कि आमर भोटर भाई भौणी माने बीयू और सीयू बैलेट यूनिट और कंट्रोल यूनिट विषय रे पर्याप्त मात्रा रे सचेतन अछंती कारण चारि चारिटा चुनाव रे से माने सहभागिता करी छंती एवं ताकु प्रयोग करी छंती किंतु वीवीपैट मशीन टा प्रथम थर पई उड़ीसा सारा प्रयोग को आसीबो गत बाई इलेक्शन रे विजयपुर उपचुनाव रे वीवीपैट मशीन नियोजित हेतिला किंतु सेटा 147 रु गोटे विधानसभा क्षेत्र रे हेतिला किंतु आगामी निर्वाचन रे 147 टी विधानसभा क्षेत्र रे एवं 21 टी लोकसभा आसन पई वीवीपैट मशीन प्रयोग को आसी एटा नितांत आवश्यक अछि कि वीवीपैट मशीन विषय रे अमर वोटर भाई भौनी माने आश्वस्त होंतु केमती से मशीन काम करे तार उद्देश्य टा कौन सेटा कौन देखाए से सब विषय तांकू सचेतन हेबा दरकार अच्छे।